Good morning students, welcome to this video on set theory. Set theory is a very important topic for CAT because this particular topic is not only asked in DIR section but you may get question from this topic in QA section as well. So there have been numerous instances where we have got two sets, three sets, even maximum minimum type of questions in QA section. Especially in 2017, there were two questions in one particular slot. Over the last few years, from 2017 till CAT 2022, if you see of these 13 papers, 8 times we had set theory in one of the slots in DILR section. So it's a very important topic. In this particular video, we will see two sets. We'll start with two sets, which is very basics of the set theory. Then we'll move on to three sets. Then also we'll see how to solve four sets. Okay, that is something which is also important, given that it is asked recently in CAT 2020 also. Then we'll also see how to solve maximum minimum question based on set theory. Understand that in set theory, जो हम लोग सॉल्व करेंगे, we will focus a lot on solving using Venn diagram. If you see, even if you have studied set theory in a पहले या Venn diagram पढ़े होगा, the methodology is very different. This methodology is made in a such a manner that you are not supposed to make a lot of equations. Okay, unless there are a lot of variables involved. But it's very intuitive kind of solving, where you represent numbers using Venn diagrams and solve graphically. This particular video is one of the sessions I have taken recently. Okay, so this is recording of that particular section. We have covered all the aspects of set theory. I would request every one of you to go through this video in detail, grab pen and paper, note down each and everything. In case you are not able to understand any particular concept or any particular thing, I will suggest to re-watch the video. And still, if you have any doubt, then obviously you are welcome and to the doubt clearing sessions and get it resolved. So everyone, let's begin solving set theory using Venn diagram. So part one is only A, part three is only B, part two is एलिमेंट्स विच आर इन साइड ए एंड बी. ए एंड बी का मतलब दोनों में, ए एंड बी इज नॉट ए भी चलेगा बी भी चलेगा, ए एंड बी मतलब दोनों में होना चाहिए. एरिया नंबर वन एंड टू का समेशन होगा, बी इज एरिया नंबर टू एंड थ्री. वन प्लस टू प्लस थ्री इज वॉट वी कॉल ए और बी. ए भी चलेगा बी भी चलेगा. नाउ एंड है उसका मतलब, उसको हम लोग अपना सेट में बोलते हैं यूनियन. क्या बोलते हैं उसको? यूनियन. ठीक है, सॉरी वेट अ सेकंड, इंटरसेक्शन. इंटरसेक्शन है ना, एंड और का मतलब है यूनियन. एवरीवन, सो ए एंड बी लिख रहे हैं, मतलब हम लोग भाषा में बोल सकते हैं ए इंटरसेक्शन बी एरिया नंबर टू, एंड ए यूनियन बी इज एरिया नंबर वन प्लस टू प्लस थ्री. नाउ और फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस, हम लोग जब भी सॉल्व करते हैं एग्जाम में कैट में, हम लोग को एंड एंड और ही समझना है ना. ये इंटरसेक्शन यूनियन जो है वो मैथमेटिकल भाषा है. इवन इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग इन चिल, कोई दिक्कत नहीं है. ए एंड बी का मतलब समझ में आना चाहिए कि भाई ए और बी दोनों ना, ए और बी मतलब कुछ भी चलेगा, मतलब ए भी चलेगा बी भी चलेगा, ए प्लस वन प्लस टू प्लस थ्री. एरिया नंबर फोर इज व्हाट वी कॉल, जहां पे एलिमेंट्स आर नाइदर ए नॉर बी. जो एलिमेंट्स ए में भी नहीं आ रहा बी में नहीं आ रहा, उसको हम लोग फोर बोलते हैं, एरिया नंबर. एवरीवन, तो now from here what we can write is, this is something which is useful in your
एनी काइंड ऑफ मीन्स, चाहे मैथ्स हो, इंग्लिश हो, हर जगह पे ये यूनिवर्सल जो है हम लोग लॉजिक बोलते हैं कि ए यूनियन बी इज ए प्लस बी माइनस ए इंटरसेक्शन बी, या ए और बी इज ए प्लस बी माइनस ए एंड बी, बिकॉज ए इज 1 प्लस 2, एरिया नंबर 1 प्लस 2, बी इज एरिया नंबर 2 प्लस 3, 2 डबल काउंट हुआ है उसको माइनस करते हैं। सब कोई चिल, एवरीवन अंडरस्टूड? किसी को डाउट यहाँ पे यहाँ तक? ठीक है, कूल, दैट्स ग्रेट। नाउ तो टू सेट्स के क्वेश्चन हम लोगों को कभी कभी क्यूए में आ जाते हैं ना, टू सेट्स के। इनफैक्ट लास्ट ईयर टू सेट्स के क्वेश्चन थे, बट मल्टीपल टू सेट्स थे, और उसके बाद में उसके बेसिस पे हम लोगों को एक सेट, एक स्लॉट में आया था जिसमें तीन तीन या चार टू सेट्स रहे थे, उसके हिसाब से हम लोग को सॉल्व करना पड़ा था। तो दैट इज टू सेट हम लोग को मल्टीपल टाइम आ जाएगा, तो DILR DI बन सकता है। सिंगल सिंगल वाले में हम लोग को क्यूए में क्वेश्चन आ सकते हैं। थ्री सेट्स, लेट्स से एवरीवन स्टार्ट करते हैं। तो टू सेट्स इज समथिंग बहुत ज्यादा हमें इजी है, तो इसको बहुत ज्यादा टाइम नहीं देते हम लोग थ्री सेट्स में। तो यहाँ पे आई एम राइटिंग दिस इज अगेन यूनियन, दिस इज ए, दिस बी, दिस इज सी। एवरीवन एरिया नंबर 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8। नाउ इफ यू ऑब्जर्व, सेट नंबर 4 में, सॉरी, टू सेट्स थे तो 4 एरिया था, थ्री सेट से तो 8 एरियाज हम लोग के पास में ना। सो एरिया नंबर 1 इज ओनली ए, एरिया नंबर 3 इज ओनली बी, एरिया नंबर 7 इज ओनली सी। एवरीवन नाउ एवरीवन, इफ आई आस्क यू व्हाट ए एंड बी का एरिया कौन सा है, चलो बताइए चैट पे, ए एंड बी का एरिया कौन, मतलब क्या एरिया है, कौन कौन सा एरिया? ओके, टू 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 टू, जितने भी लोग जवाब दिए अब तक, उत्कर्ष को छोड़ के सब लोग गलत है। एरिया नंबर ए एंड बी क्या बताया था, जो ए में भी है बी में भी है, ए में भी है बी में भी है, मतलब कौन सा एरिया? 2 प्लस 5, ठीक है ना? यूनियन यूनियन छोड़ो बच्चन, यूनियन सब मैंने बोला ना बकवास है, यूनियन इस हम लोग एंड में बात करेंगे, प्लस में बात करेंगे, सिंपल जो नॉर्मल भाषा में यूज कर सकते हैं वो यूज करें ना। तो 2 एंड 5 को दोनों को ऐड करेंगे तो हम लोग को ए एंड बी मिलेगा। सबको समझ में आई बात? जिस जिसको टू जिस जिसने टू लिखा था, ए एंड बी का कॉमन इज 2 प्लस 5। नाउ टू को अलग से डिफाइन करना है तो आल से ए एंड बी नॉट सी, दैट इज एरिया नंबर 2। सबको समझ में आई बात एवरीवन? यस नो, है ना? तो ए एंड बी बट नॉट सी, सी नहीं चाहिए हम लोग को ना, ए और बी चलेगा, ए और बी में कौन सा, 2 एंड 5, बट सी नहीं चाहिए तो 5 वाले को हटा देंगे, तो हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं? 2 के बारे में। दिस इज वेरी, दिस इन दोनों के बीच का डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस इज अ रुकी मिस्टेक। तो वेरी गुड इफ यू मेड मिस्टेक राइट नाउ, बिकॉज उसके बाद में आपको याद ये मिस्टेक नहीं करना है। एवरीवन अंडरस्टूड? एक बार आज कर लिया तो कर लिया, है ना? तो हम लोग को अगली बार से मिस्टेक नहीं करना चाहिए। तो ए एंड बी, टू कॉमन बिटवीन ए एंड बी कौन कौन सा है? 2 एंड 5। ए एंड बी नॉट सी, मतलब हम लोग को ए एंड बी चाहिए, मतलब 2 एंड 5 चलेगा, बट नॉट सी, सी वाला नहीं चाहिए, तो सी में कौन सा आ रहा है? 5 सी में आ रहा है, इसलिए उसको हटा दें। ठीक है, विशाल समझ में आया अभी ना? नॉट सी मतलब सी नहीं चाहिए। ओके, तो दिस इज व्हाट वी अंडरस्टैंड अगेन। तो अब इसमें अगर ए और बी बोलेगा तो बताओ कौन सा होगा, विच आर द एरियाज अंडर ए और बी? ए और बी कौन कौन सा एरिया है? तो 1 2 3 4 5 6, 7 नहीं आएगा ना, 1 से लेके
वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर, फाइव प्लस सिक्स, है ना। ए और बी सी, ए और बी और सी कर देंगे तो ए नंबर वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर प्लस फाइव। एवरीवन अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट थिंग एवरीवन, विच आर द एरियाज वेयर एलिमेंट्स बिलोंग टू, एलिमेंट्स बिलोंग टू, सॉरी, एलिमेंट्स बिलोंग टू ओनली वन सेट। ये ना, ये भाषा हम लोग को इम्पोर्टेंट है क्योंकि ऐसा ये भाषा बहुत यूज करता है ये लोग, है ना। तो कौन कौन सा है? एरिया नंबर वन, थ्री एंड सेवन। विच आर द एरियाज वेयर एलिमेंट बिलोंग टू एग्जैक्टली टू सेट्स? वेरी गुड गाइस, बहुत अच्छे से पिकअप कर रहे हो आप लोग। नाइस, दैट्स गुड। एंड ऑल थ्री सेट्स इज फाइव, वन ऑफ द सेट्स, वन ऑफ द सेट्स वाला कौन सा होगा? एरिया नंबर एट। एवरीवन, अब इसी में ये लोग क्या करता है, ठीक है, वी शुड नो द टर्मिनोलॉजी जो जो हम लोग को एग्जाम में आ सकता है, टर्म्स यूज करते हैं ना। एलिमेंट्स बिलोंगिंग टू एटलीस्ट वन सेट, किसी को किसी इसी पार्ट में मैंने लिखा ना, इसमें रेड कलर वाले में किसी को डाउट हो तो आप पूछ लो। तो एटलीस्ट वन सेट मतलब एट को छोड़ के सात, ऑल नहीं रवि, ऑल नहीं। हाँ अभिषेक, ठीक, वेरी गुड, ऑल नहीं, है ना, ऑल नहीं, मतलब क्योंकि एट वाला नहीं अलाउड करते। ऑल का मतलब एट भी आ जाएगा ना, हम लोग को बस ऐसे ही नहीं देखना कि भाई एलिमेंट वाला भी है जो छुपा हुआ, वो भी हम लोग के पास में एक जो है हीरो है, उसको तो दिख नहीं रहा है बट है वहां पे। एटलीस्ट टू सेट्स, ओके, वत्सल ने बोला एग्जैक्टली टू सेट्स में डाउट, ओके ठीक है वत्सल, हमें एक बार मैं इसको लिख ले तो एटलीस्ट टू वाले को, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। देखो ये भाव लोग सब केवल ये ए में है, ये केवल बी में है और ये केवल सी में है। ये मामू लोग क्या है, ये ए में है, बी में है, सी में नहीं है, वत्सल रेड जो सर्कल किया है। सिमिलरली फॉर दिस एरिया, दिस एरिया इज, ये बी का टेरिटरी में भी आ रहा है, सी के टेरिटरी में भी आ रहा है बट ए में नहीं आ रहा है। ये सी वाला जो है ए का टेरिटरी में भी है, सी का टेरिटरी में, बट बी का टेरिटरी में नहीं है। लास्ट में फाइव, अब ये क्या कॉमन, ए में भी आ रहा है, बी में भी आ रहा है, सी में भी आ रहा है ना, तो ये एरिया एरिया की बात है ना। और एप्लीसली एटलीस्ट, एटलीस्ट एटमोस्ट सबको समझता है ना, एटलीस्ट थ्री बोलेंगे तो क्या ही बचेगा। चल एवरीवन, तो ये टर्मिनोलॉजी आपको सबको क्लियर है किस तरह से हम लोग देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं इसको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अंडरस्टैंड फिगर क्या है, किस तरह से हम लोग इसको बना रहे हैं। नाउ सेकेंड पार्ट इज द सॉल्विंग पार्ट, है ना, दैट इज वेयर आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल एंड विल सॉल्व, है ना। तो लेट मी शेयर वन मीन्स, अभी हम एक क्या कहते हैं, एक मैस का मैं सॉल्व कराऊंगा भाई, उसके बाद में आपको मौका मिलेगा सॉल्व करने के लिए, आई विल गिव यू सम क्वेश्चंस टू सॉल्व, बट लेट मी स्टार्ट फर्स्ट। तो इजी से शुरू करें कि एकदम थोड़ा पहले से लेवल बढ़ा के करें? अरे आई थिंक आई शुड स्टार्ट विद लिटिल बिट, थोड़ा सा हल्का, है ना, इजी। हम अपने को सॉल्व करने के दूंगा तुमको, ठीक है। तो विल स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवन एट, है ना, नॉट वेरी इजी
नॉट वेरी डिफिकल्ट, नहीं मॉडरेट भी नहीं, इजी टू मॉडरेट है ना, एकदम लड्डू भी नहीं है, ठीक है कि आप बिना उसके कर लो। तो सब कोई अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 to 8 कर रहे हैं। यू माइट बी नोइंग हाउ टू सॉल्व दिस, है ना, नो प्रॉब्लम, बट ट्राई एंड अंडरस्टैंडिंग द मेथड आई एम यूजिंग बिकॉज दैट विल हेल्प यू सॉल्व फास्टर। एवरीवन अंडरस्टूड द पॉइंट ऑफ दिस एक्सरसाइज जो अभी हम लोग करने वाले हैं? चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं ना। तो आप हम लोग एक रीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8 का, पहले से जो लोग यूज किया है भाषा भाषा उसको यूज करेंगे हम लोग। सर्कल अच्छा बना लेंगे। तो आई रीड द क्वेश्चन है ना एवरीवन। In a subjective exam, three friends A, B, C copied a few answers from each other. चार लोग हैं ना। Following is the answer pattern observed by the examiner. Examiner ने पकड़ लिया हमको। There are 40 questions in the question paper. So 40 is the total number of questions. Everyone, I'll write 40 here. Universal set. Everyone, सब कोई 40 में है? Then since we have A here, B here, C here ऐसे बोल देते हैं। नंबर 40 से लेकर से लूजर ए एंड बी हैड 12 सेम आंसर, सो व्हिच इज द एरिया वी आर टॉकिंग अबाउट। आपने अगर नोट्स बनाया और कुछ लिखा हो तो कौन सा एरिया की बात कर रहे हैं? ओके सलोनी, सनी एकदम वही से आके थपड़िया दे जाएगा तुमको। टू एंड फाइव, टू टू करके सनी सैफ यार छिलवी, आप लोगों ने तो मेरा, मैंने बोला रुकी मिस्टेक है नहीं करने का बॉस, ऐसे नहीं चलेगा ना। सब कुछ याद आया? याद करो यार, इतना भी शॉर्ट टर्म मेमोरी नहीं होना चाहिए, गजनी मत बन जाओ यार, है ना। ए एंड बी इज 2 and 5, ए एंड बी नॉट सी नहीं बोले रहा है, ठीक है, दिस इज समथिंग यू नीड टू रिमेम्बर। ओके तो ए एंड बी 12 है। अब भाई हम तो यहाँ पे भी नहीं लिख सकते, यहाँ पे भी नहीं लिख सकते, अब तो लफड़ा है, ठीक है। तो आई विल राइट समवेयर हियर। सबको ये समझ में आया? तो ए एंड बी का कॉमन एरिया में हम लोग वहां पे लिख देंगे। इस तरह से हम लोग क्या है, हम लोगों को पता है इन दोनों का सम है ना, उनमें से एक का वैल्यू निकल जाएगा, दूसरा हम लोग फटाक से लिख देंगे। एवरीवन अंडरस्टूड ये 12 का क्यों लिखा है, कैसे लिखा है, किस तरह लिख रहे हैं, वो इम्पोर्टेंट है सबको, है ना। इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी उसमें तो प्लीज आस्क, सो दैट वो क्लियर रहे, है ना। तो वी आर लर्निंग हाउ टू सॉल्व, डायग्राम में कैसे फिट इन करना ताकि आपका कैलकुलेशन बहुत ही इजी तंदुरुस्त रहे, है ना, ज्यादा लफड़ा नहीं रहे। ओके सबको हाँ बोला है, किसी ने ना नहीं बोला है। 5 आंसर वाज सेम बाय ऑल 3, तो वेयर शुड आई पुट एरिया नंबर 5, ओके 5 एरिया नंबर 5, बहुत टाइमिंग हो रही है। इधर 5 है तो क्या और लिख सकते हैं, देखो तुरंत तुरंत सॉल्व भी कर सकते हैं हम लोग। इधर हम लोग 7 लिख, चलिए नाइस, ए एंड बी नॉट सी में हम लोग 7 लिख सकते हैं। ए आंसर अ टोटल ऑफ 24 क्वेश्चन, सबको यहाँ पे आते हैं। अब ए इज सम ऑफ दिस बड़ा वाला बक्सा जिसमें ये दोनों तो पता नहीं है और ये 7 और 5 है, तो आई विल राइट जस्ट ए के डब्बे के बाहर दिस इज 20। एवरीवन अंडरस्टूड किस तरह से क्या लिख रहे, ए के जस्ट पूरे बॉक्स के सामने, पूरा सर्कल के सामने, तो आप जस्ट कीपिंग इट आउटसाइड, है ना। वन थिंग यू नीड टू रिमेम्बर, हम लोग को इक्वेशंस को अवॉइड करना, दैट इज द रीजन वी आर डूइंग दिस, है ना। 6 answers are same by B and C, not A. Which area we are talking about? We are talking about B and C, not A. Matlab this area, this is 6. Area number 4, we'll write 6 here. Does it go out, anyone? Any confusion? There were 4 unique answers by C. Unique answers by C मतलब कौन सा एरिया, विच एरिया,
जो केवल ए ने सी ने किया, तो सी ने किया मतलब एरिया नंबर 7 में हम लोग देखेंगे दिस इज आई व्हाट आई कैन। ओके कूल, ओके नाउ वी आर गिवन वन मोर थिंग दैट वी आंसर्ड अ टोटल ऑफ 21 क्वेश्चंस। वी किसके बाहर कहां पे 21 देखेंगे, 21 वे शुड आई राइट 21 बी के बाहर साइड में हम लोग यहाँ पे 21। तो हम लोगों ने पूरा ज्ञान यहाँ पे लिख लिया है ठीक है, बी के बाहर। वेरी गुड यशस्वी श्रेयस एफ नाइस सलोनी एवरीवन गुड है ना। अब यहाँ से हम लोग थोड़ा सा अब हम लोग क्या दिमाग लगाएंगे और वील राइट समथिंग है ना, तो वील राइट भाई यहाँ पे वी कैन राइट समथिंग समवेयर हियर, तो आई शुड आई कैन राइट 3 हियर है ना एवरीवन। एक मिनट रुको, काजल पूछ रहे 0.4 में नॉट ए का मतलब, नॉट ए का मतलब है कि ए में नहीं चलेगा। अरे यार उस हम लोग क्या बोले थे ए एंड बी नॉट सी, एरिया नंबर 2 ए और बी में आ रहा है बट सी वाला नहीं चाहिए हम लोग, बी एंड सी नॉट ए, बी और सी में कॉमन 4 और 5 है एरिया नंबर, हम लोग को ए नहीं चाहिए इसलिए केवल एरिया नंबर 4। काजल समझ में आया, दिस इज द रीजन एरिया नंबर 2, 4, 6 एग्जैक्टली 2 वाले हैं। ओके नाउ अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में पूछा है व्हाट इज द नंबर ऑफ क्वेश्चन नॉट आंसर्ड बाय एनी ऑफ द 3, मतलब वी आर आस्क्ड अबाउट दिस थिंग दिस इज यहां पे क्या है। तो अब यहाँ पे सबको हम लोग देखते हैं, कैन वी फाइंड अंदर का सम, अंदर का सम निकल सकता है क्या, तो इफ यू सी इन दोनों का सम हम लोग आराम से निकाल सकते हैं विच इज 12 है ना, तो हम लोग को अंदर का सबका सम मिल जाएगा। आई टेल यू एन इजियर मेथड है ना, ए इज 24 फिर बचा हुआ 3, 6 और 4 इन सबको ऐड करेंगे तो एक बड़े वाले को एक साथ चारों एक साथ निपट गया 24 फिर प्लस 3 27 प्लस 6 33 प्लस 4 37 सो अंदर वाले 37 है एवरीवन, टोटल 40 है तो हम लोग का आंसर कितना हो जाएगा 40 माइनस 37। एनीवन एनी डाउट इसमें, फिर से देखिए ए वाला देखो ए पूरा बड़का ए दिस इज 24, इस फोटो को ऐसे देखते हैं ये 24 है ये 3 है ये 6 है ये 4 है, तो अंदर का सबको तो कवर हो गया यस और नो, ये नहीं बुझल है तो ऐसे कर सकते हैं, ऐसा नहीं समझ में आ रहा तो ये 7 है ये 5 है ये दोनों मिला के 12 है, अब सबको अंदर का मिल गया सबको ऐड कर दो है ना, तो स्पेस खाली है बट हम लोग को मतलब है हम मैं क्या कहते हैं तुमको बोल रहा हूँ कि भाई अभिषेक का हम लोग को पूछा, अभिषेक को एग्जाम दिया ना तो लेट्स से मॉक टेस्ट का एग्जाम दिया इन दोनों में मिला के उसको 50 है ना, और इसमें लेट्स से 30 है तो टोटल 80 मार्क्स है। अब हम लोग को क्यूए में कितना है वीए में कितना आया है अलग से नहीं पता, तब भी टोटल पता है कि नहीं पता है, अभिषेक बताओ पता है अभिषेक है ना, तो लॉजिक है ना ये वो नहीं मिलेगा बट उसके दोनों को जो दोनों हम लोग को सम चाहिए, वी आर नॉट वी रिक्वायर टू फाइंड अ पर्टिकुलर वैल्यू वी आर सपोज टू फाइंड सम, सो सम वी कैन बी फाउंड इसलिए 3। क्वेश्चन नंबर 6 हो गया, अभी भी किसी को डाउट एनीवन
ऋषि समझ में आया? सॉरी, ऋषि, यशस्वी, सनी, या भी डाउट? ऋषि, यशस्वी, सनी, ओके, चलिए ठीक है, इन लोगों ने पूछा था भाई। ओके, क्वेश्चन नंबर 7 में आते हैं। 7 इज, व्हाट इज द नंबर ऑफ क्वेश्चन आंसर बाय एटलीस्ट वन ऑफ द 3? अरे क्वेश्चन नंबर 6 सॉल्व करने के लिए तो 7 पहले से किया था, 37 है ना, ये भी कोई पूछता है क्या? ठीक है, एनीवेज, क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। व्हाट इज द नंबर क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर्ड बाय एटलीस्ट टू ऑफ द 3? नाउ वी नीड 7, 6, 5 एंड ये वैल्यू। ये वैल्यू पता है क्या? नहीं पता है, इसीलिए आंसर हो जाएगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड। एवरीवन अंडरस्टूड द गेम? तो कोई समझ में आया? चलिए वेरी गुड। एक एक मिस्टेक है इधर सबको, है ना, क्वेश्चन नंबर 2 में है ना कि 10% की जगह 20% लिख लेना। आई विल शेयर द शीट इन योर क्लास। ओके, मींस योर ये अपना, तो आई विल गिव यू सम क्वेश्चन टू सॉल्व, उसके बाद में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबको समझ में आ गया है प्रोसेस? किसी को भी प्रोसेस में दिक्कत तो नहीं? यस, नो? अभी भी प्रोसेस रिपीट करना तो रिपीट कर देंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है, बट जब आप करेंगे तो आपको दिमाग लगा के सॉल्व करना है ना। तो सबको ध्यान ये रखना है हम लोग को कि भाई ए के बारे में नहीं पूछा है, ए के बारे में बोल रहा है तो ए के जस्ट बाहर लिख लेंगे, ए एंड बी पूछा है लिखा है तो उसके जस्ट बाहर लिख लेंगे, टोटल है तो टोटल लिख लेंगे, बाकी इंडिविजुअल वैल्यू तो अंदर हम लोग कहीं भी घुसा सकते हैं। व्हेन यू डू दिस व्हाट हैपेंस इज यू आर अवॉइडिंग मेकिंग इक्वेशन, है ना, बिकॉज इफ यू आर मेकिंग इक्वेशन देन आप फंस चुके हैं, आप बहुत समय लगाने वाले हैं, ठीक है, इसका कोई माई बाप नहीं। तो यू नीड टू अवॉइड मेकिंग इक्वेशन, दैट इज समथिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड। तो सॉल्यूशन इज क्लियर एवरीवन? फंडा, हाउ वी आर वी सॉल्विंग? तो लेट्स बिगिन द डिस्कशन एवरीवन। विल स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 सबको ही पे अटेंशन, काफी बच्चों को डाउट है इस पे, इस वाले में। क्वेश्चन नंबर 1 के लिए बक्सा बनाते हैं। यू गाइस मस्ट बी नोइंग कि 3 सेट्स होने वाला है। तो इन अ क्लास ऑफ 150 स्टूडेंट्स, 1 to 150 ऑल नंबर्स डिविजिबल बाय 3 ऑफ 4, मैं एक बार लिख भी लेता हूँ, मैथ्स, इंग्लिश एंड डी आई एल आर, टोटल 150 लोग हैं, तो डिविजिबल बाय 50, 3 ऑफ 4 मैथ्स, तो यहाँ 50 लिख देंगे, डिविजिबल बाय 5 ऑफ 4 इंग्लिश, तो यहाँ पे 30 लिख देंगे, डिविजिबल बाय 7 ऑफ 4 डी एल आर, सो 150 डिवाइड बाय 7 करेंगे तो 21 मिलेगा, है ना, कंप्लीटली डिवाइड नहीं करेगा। सबको यहाँ तक क्लियर है ये सब? एवरीवन ना, नाउ फॉर दिस थिंग, नंबर्स डिविजिबल बाय, मैथ्स एंड इंग्लिश के लिए नंबर्स डिविजिबल बाय 3 एंड 5, 3 एंड 5 से डिविजिबल होने का मतलब है डिविजिबल बाय 15 बोल सकते हैं? यस, नो? अ नंबर व्हिच इज डिविजिबल बाय 3 एंड 5 इज डिविजिबल बाय 15, सो हाउ मेनी पीपल विल बी देयर? 150 बाय 15, एनीवन, एनी डाउट इसमें किसी को? 10 कैसे आया? मैथ्स एंड इंग्लिश मीन्स 3 एंड 5, 3 एंड 5 मतलब डिविजिबल बाय 15 चाहिए। ओके, नेक्स्ट इंग्लिश एंड डी आई एल आर, सो इंग्लिश एंड डी आई एल आर, सो डिविजिबल बाय 5 एंड 7 मतलब डिविजिबल बाय 35, वाई? बिकॉज एलसीएम ऑफ दीज टू नंबर, 35 इज डिविजिबल 4 नंबर्स,
मैथ्स एंड डीआईएल डिविजिबल बाय 3 एंड 7, मतलब डिविजिबल बाय 21. 21 से डिविजिबल कितना हो जाएगा? 7 नंबर्स. ऑल थ्री मतलब डिविजिबल बाय 3, 5, 7, तीनों से मतलब डिविजिबल बाय इन तीनों का एलसीएम विच इज 3 × 5 × 7 इज 105, मतलब 1. ये सब कुछ समझ में आया कि नहीं आया? किसी को डाउट इस पार्ट में? एनीवन? तो वी कैन राइट द अदर नंबर्स, तो लिख सकते हैं अदर नंबर्स को. दिस विल बिकम 9, दिस विल बिकम 3, दिस विल बिकम 6. बाकी लिखना है तो उसको 11 लिख देंगे. ये 16 हो गया, ये 34 हो जाएगा, ये 13 हो गया, तो ये 17 हो जाएगा. क्वेश्चन पूछा हुआ है हाउ मेनी और फॉर नन ऑफ द थ्री सब्जेक्ट्स वी आर सपोज टू फाइंड दिस एरिया. दिस एरिया इज अंदर वाला का सम 150 माइनस अंदर वाले का सम. 150 माइनस 50 प्लस 17 67, 70 81. तो दिस नंबर इज 69. किसी को डाउट एनीवन? आई विल वेट फॉर अ फ्यू सेकंड्स. पक्का सब कोई? कौन सा पार्ट अंजलि? विच पार्ट? सेवन. सेवन कैसे आया? नंबर्स डिविजिबल बाय 21. क्यों? क्योंकि मैथ्स और डीआईएलआर जो है दोनों दोनों वाले लोग कौन है? जो थ्री से डिविजिबल है और सेवन से डिविजिबल. थ्री और सेवन से दोनों से डिविजिबल होगा नंबर, मतलब किससे डिविजिबल होगा? 21 से डिविजिबल होगा, बिकॉज एलसीएम ऑफ 3 एंड 7 इज 21. बोथ आर प्राइम नंबर्स, है ना? सो दैट्स हाउ वी गेट इट. 34 कैसे आया भाई? 34 तो बताओ कैसे आएगा? टोटल 50 है, ये 9 है, ये 1 है, ये 6 है, बचेगा 34. टोटल ऑफ मैथ्स इज 50. Got it, Anjali? है ना? So that's all. 81 कैसे आया? अंदर वाला सबका सम करना है मयंक. करो अंदर वाले सबका सम. और what I can do is, देखो सबसे बड़ा 50 है ये. मैथ्स 50 है, ये हो गया प्लस 17 प्लस 3 प्लस 11, तो चार नंबर ऐड करना है, इजी बन जाएगा हम लोग. ओके, क्वेश्चन नंबर 2. इन अ क्लास 50% ऑफ स्टूडेंट्स एनरोल फॉर मिस्ट्री एंड 65% इज एनरोल फॉर हिस्ट्री. व्हाट इज राइमिंग क्वेश्चन. 20% इज स्टूडेंट एनरोल फॉर बोथ. व्हाट परसेंट ऑफ स्टूडेंट डिड नॉट एनरोल फॉर एनी ऑफ द टू सब्जेक्ट्स? इधर 20 है, ये 65 है, मिस्ट्री वाले पर हिस्ट्री वाले. हिस्ट्री 50 है, तो इधर 30 हो जाएगा, इधर हो जाएगा 45. टोटल 100% है, बचेगा कितना? अंदर वाले का सम 65 प्लस 30 95 हो गया, 5%. किसी को डाउट क्वेश्चन नंबर 2 में? आई थिंक 2 सबसे इजी था लॉट में. वेरी गुड. अब क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5 में बढ़ते हैं. 3, 4, 5 वाला भी आई गेस इजी था. 6, 7, 8 आपने अच्छे से कर लिया है. तो इन हाउसिंग सोसाइटी आउट ऑफ टोटल 100 चिल्ड्रन 64 प्ले चेस. 32 प्ले चेस. चेस, लूडो, चाइनीज चेकर. ओके, कोविड के टाइम का गेम्स खेलता बच्चा लोग. तो 32 इधर है, लूडो के लिए 64, चाइनीज चेकर के लिए 40.
प्ले चेस एंड लूडो, मतलब 14 इज हियर, 15 प्ले लूडो एंड चाइनीज चेकर, 15 इज हियर, 13 प्ले चेस एंड चाइनीज चेकर, 13 इज हियर, 6 चिल्ड्रन प्ले ऑल थ्री गेम्स, 6 इज हियर, बाकी सारा नंबर लिख सकते हैं, दिस इज 8, दिस इज 9, दिस इज 7, फिर हम लोग ये हो गया 21, 11 आ जाएगा, ये हो जाएगा 23, ये हो जाएगा 41, ये हो जाएगा 22, सो 18. एवरीवन, किसी पार्ट में डाउट? तो वन वाला सिंगल क्वेश्चन था, पर ज्यादा डिफिकल्ट था ये, तो सब नंबर दे रखा है, कड़ा कड़ा वाला नहीं है ना, 3 4 5 सेट में, बट इजी, बेटर इजियर देन फर्स्ट. नाउ फर्स्ट वाला थोड़ा दिमाग भी लगाना. हाउ मेनी चिल्ड्रन प्ले ओनली वन गेम? ओके वेट अ सेकंड, समबडी हैज आस्क्ड क्वेश्चन. 7 एंड 9, 7 एंड 9 कैसे आएगा, 8 कैसे आया, समझ बताओ सनी. चेस एंड लूडो 14 है, ऑल थ्री वाले 6 है, तो बचा हुआ 14 माइनस 6, वेरी गुड. तो इधर 13 माइनस 6 करेंगे तो 7 आ जाएगा, 13 माइनस 6 करेंगे तो 7 आ जाएगा. सनी, सिमिलरली फॉर लूडो एंड चाइनीज चेकर 15 है ना, उसी में से 6 माइनस. ओनली प्ले ओनली वन गेम, 11 प्लस 41 प्लस 18 टू 70, 70 लोग एक ही गेम खेलते हैं, ठीक है. हाउ मेनी चिल्ड्रन प्ले एटलीस्ट टू गेम्स, 8 प्लस 7 प्लस 6 प्लस 9, 30. ओके लास्ट वन, एवरीवन रीड दिस केयरफुली. हाउ मेनी चिल्ड्रन प्ले चेस और लूडो? और का मतलब क्या है, दोनों में से कुछ भी चलेगा है ना, चेस और लूडो, मतलब चेस और लूडो जो है ये पूरा एरिया 11 8 41 9 6 7 सब आ जाएगा, बट नॉट चाइनीज चेकर, मतलब ये 7 6 9 यूज नहीं कर सकते, तो हम लोग के लिए 11 प्लस 8 प्लस 40 60. फिफ्थ वाले में किसी को डाउट? एनीवन? गुड सलोनी, अमन, दिव्या, फिफ्थ वाला एवरीवन क्लियर है? फिफ्थ वाला थोड़ा फिट भी ट्रिकी हो सकता था, तो दैट इज व्हाट, पहला सेट हो गया सब कोई. चलो नेक्स्ट, सॉरी पहला सेट नहीं था, क्वेश्चन नंबर 3 से दिस क्वेश्चन नंबर 9 10 इज एक्चुअली, ये क्वेश्चन कैट का क्वेश्चन है, ठीक है, और इनफैक्ट सेम डेटा, ऑलमोस्ट सेम, सब सेम लॉजिक पे एक क्वेश्चन नंबर है ना, एक क्वेश्चन आया था कैट 2019 में, सेम, मतलब ये पहले आ चुका है, उसके बाद में एक और आया था, मतलब इसी टाइप का, तो आई एम जस्ट सेइंग लॉजिक भी सेम सेम यूज करने वाला रहेगा, नंबर भी सेम, तो कभी कभी ऐसा भी हो जाता है, बट वो DILR में ही होता है ऐसा ज्यादा, तो इसीलिए प्रीवियस ईयर बनाना तो सबको कंपलसरी है. आप लोगों को है ना एक आया होगा आज नोटिस अगस्त नवंबर अक्टूबर नवंबर के लिए, उसमें इसीलिए प्रीवियस ईयर आपको करना ही करना है ना. चलिए स्टार्ट करते हैं. हेल्प डिस्ट्रेस एन एनजीओ इन्वॉल्व इन प्रोवाइडिंग असिस्टेंस टू पीपल सफरिंग फ्रॉम नेचुरल डिजास्टर्स, ठीक है. करंटली इट हैज 37 वॉलंटियर्स, 37 वॉलंटियर्स आर हियर, दे आर इन्वॉल्व इन 3 प्रोजेक्ट्स, सुनामी रिलीफ, फ्लड रिलीफ और अर्थक्वेक रिलीफ, ठीक है. ईच वॉलंटियर वर्किंग विद हेल्प डिस्ट्रेस हैज टू बी इन्वॉल्व इन एटलीस्ट वन रिलीफ प्रोजेक्ट, मतलब यहाँ पे जीरो हो जाएगा, बाहर वाला एरिया जीरो, ठीक है, तो बाहर जीरो लिखा, ठीक है. तो यहाँ तक स्टोरी हो गया, अब हम लोग को नंबर्स फिल करना है. एवरीवन, अब मैक्सिमम नंबर ऑफ वॉलंटियर्स आर इन्वॉल्व इन FR प्रोजेक्ट, नाउ वी कैन नॉट राइट एनीथिंग हियर, सो आई एम जस्ट राइटिंग, है ना, FR में मैक्स है ना. अमॉन्ग देम नंबर ऑफ वॉलंटियर्स इन्वॉल्व इन FR अलोन, अमॉन्ग हुम, अमॉन्ग FR, दिस इज इक्वल टू नंबर ऑफ वॉलंटियर्स हैविंग एडिशनल इन्वॉल्वमेंट इन ER, मतलब इन दोनों में जो आ रहे होंगे, तो अगर हम लोग इसको X या A लिखे तो ये भी A बन जाए,
सबको ये बात समझ में आएगी नहीं आई दिस स्टेटमेंट? है ना? तो अमंग देम, अमंग होम पीपल हु आर वर्किंग विद एफ आर, नंबर ऑफ पीपल इन्वॉल्व इन एफ आर अलोन, एफ आर अलोन मतलब हम लोगों ने इस एरिया को ए लिख दिया, दिस इज एफ आर अलोन, दिस इज इक्वल टू वॉलंटियर हैविंग एडिशनल इन्वॉल्वमेंट, मतलब एफ आर में काम कर रहे हैं बट एक्स्ट्रा ई आर में भी कर रहे हैं, वो कौन से लोग हैं जो ई आर और एफ आर दोनों में कर रहे हैं? वो ये हो गया एफ आर एंड ई आर एक्चुअली, तो दैट इज दिस ए, ये दोनों ही, ठीक है? सैफ अभी क्लियर है? किसी ने तो क्वेश्चन मार्क भेजा था, सैफ नहीं भेजा था क्या? ओके कूल, तो ये भी हम लोगों ने इधर चिपका दिया है ना, देखो जो भी इन्फॉर्मेशन पड़े उसको चिपकाने का जरूरी है। 17 आर इन्वॉल्व इन टी आर, 17 आर इन टी आर, तो 17 टी आर के जस्ट बाहर 17 लिख दिया, ये भी हम लोगों ने लिख दिया। द नंबर ऑफ वॉलंटियर इन्वॉल्व इन टी आर अलोन इज वन लेस देन द नंबर ऑफ वॉलंटियर इन्वॉल्व इन एफ आर अलोन, तो इफ दिस इज बी, दिस इज बी माइनस वन, एवरीवन ये भी हम लोगों ने लिख दिया। ओके हम लोगों ने ये तो यूज ही नहीं किया भाई, यार अलोन वाला ना, माय मिस्टेक, सबको एक पॉइंट नंबर टू तो मिस ही कर दिया था हम लोगों ने, फिर से बताएं। नंबर ऑफ वॉलंटियर इन्वॉल्व इन ई आर अलोन इज डबल द नंबर ऑफ वॉलंटियर इन्वॉल्व इन ऑल थ्री प्रोजेक्ट, ऑल थ्री इज इफ बी दिस इज टू बी, ये 17 हो गया। The number of volunteers involved in TR alone is one less than number of volunteers involved in ER alone. So this is 2B minus 2 variable हो गया भाई। 10 volunteers are involved in TR are also involved in one more project. मतलब बताओ भाई इन तीनों का सम कितना होगा? इन तीनों का सम है 10। सबको ये समझ में आया कि नहीं आया? ग्रीन मार्क में टिक कर रहा हूँ, ये इन सीनों का सम है 10। यस नो? अब इससे हम लोग को कौन सा और नंबर मिल रहा है बताओ भाई? टीआर का टोटल इज 17, तो ये ग्रीन वाले टोटल मिला के 10 है, तो दिस बाइना इज, दिस पैसा इज 7, मतलब बी इज इक्वल टू 4। Nice. ये हो जाएगा 8, ये थोड़ा यार सेंटर वाले को मेरे को थोड़ा बड़ा लिखना चाहिए था, अब चौड़ा कर देते इसको, फिगर को सेंटर वाले के लिए बड़ा जगह रखते। पहले हम लोगों ने इसको लिखा था B, B की जगह हम लोग चिपका देंगे 4। किस किस को अभी भी समझ में आया? ओके सलोनी क्या लिखेला है हम लोग फिर से पढ़ते हैं। 10 वॉलंटियर्स आर इन्वॉल्व इन टी आर आर ऑल्सो इन्वॉल्व इन एटलीस्ट वन मोर प्रोजेक्ट, तो टी आर में 17 लोग हैं, ये लोग केवल टी आर में है, बाकी कितना लोग है जो और प्रोजेक्ट कर रहा है? तो टी आर एंड एफ आर, टी आर एफ आर ई आर, टी आर एंड ई आर, मतलब एक्स्ट्रा इन्वॉल्वमेंट जो है ना, ये तीनों एरिया का सम लिस्ट है। ओके दैट्स व्हाई वी हैव रिटन, तो ये आ गया भाई काफी कुछ, अब हम लोग का थोड़ा सलट गया मामला, तो अब खत्म, हम लोगों ने लिख लिया। नाउ व्हाट इंफॉर्मेशन वी हैव नॉट यूज सो फार, अभी तक क्या क्या इंफॉर्मेशन नहीं यूज हुआ है? कौन सा इंफॉर्मेशन अभी भी यूज नहीं हुआ है? बताओ भाई। एफ आर मैक्स वेरी गुड, एनीथिंग एल्स? एफ आर मैक्स के अलावा एक और चीज जो हम लोगों ने यूज नहीं किया है इज दिस, सबका सम कितना है 37। तो एवरीवन आई विल राइट
दिस कैन बी रिटन एज ए माइनस फोर, तो आई एड एवरीथिंग है ना, तो टी आर इज 17, उसके अलावा ए प्लस ए माइनस फोर प्लस 8 इज इक्वल टू 37। नाउ व्हेन वी एड विल गेट 2a प्लस 21 इज इक्वल टू 37, मींस ए इज इक्वल टू 8। सबको ये बात समझ में आई? सिंस ए इज 8, आई राइट 8 हियर, दिस विल बिकम 4, दिस विल बिकम 8। ओके एवरीवन, अब जो सलोनी ने बोला था कि भाई एफ आर मैक्स अभी भी यूज नहीं हुआ है, तो हम लोग का टी आर जो है वो 17 है। अब ये दोनों जगह हम लोग कभी भी नहीं बताया, हम लोग इसको लिख लेते हैं, इसको लिख लेते हैं, एफ आर मैक्स को यूज करेंगे। अब देखो एफ आर में कितना, 8 प्लस 8 प्लस 4, सॉरी 8 प्लस 4 प्लस 4 प्लस 6। ई आर में कितना है, 8 प्लस 4 प्लस 4। तो हम लोगों को देखा जाए तो हम लोग बोल सकते हैं एफ आर और ई आर में देखें 16 प्लस x इज ग्रेटर देन 16 प्लस y, मतलब x इज ग्रेटर देन y। सबको ये बात समझ में आई? एंड ऑल्सो वाई वी नो समथिंग अबाउट x एंड y का सम, x एंड y का सम कितना है, इज 6। यहां तक सबको क्लियर है? एनीवन एनी डाउट? अब एक्स प्लस वाई 6 है, एक्स वाई से ज्यादा है, तो देयर पॉसिबिलिटीज आर एक्स इज 4, वाई इज 2, एक्स इज 5, वाई इज 1, एक्स इज 6, वाई इज 0, सो दीज आर द पॉसिबिलिटीज। हम लोगों ने सारा पॉसिबिलिटी यहाँ लिख दी। अब क्वेश्चन नंबर 9 करते हैं भाई। बेस्ड ऑन द इंफॉर्मेशन गिवन अबव, मिनिमम नंबर ऑफ वॉलंटियर्स इन्वॉल्व्ड इन एफ आर एंड टी आर बट नॉट इन ई आर, मतलब एक्स एक्स का मिनिमम वैल्यू कितना होएगा, सबको क्लियर? तो एक्स का वैल्यू इज 4। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, विच ऑफ द फॉलोइंग एडिशनल इंफॉर्मेशन विल अनेबल टू फाइंड एग्जैक्ट नंबर ऑफ वॉलंटियर्स इन्वॉल्व इन वेरियस प्रोजेक्ट्स। तो हम लोग को कोई एक्स और वाई का वैल्यू बता दे तो हो जाएगा, एक्स का बता देगा तब भी हो जाएगा, वाई का बता दे तो भी हो जाएगा। 20 वॉलंटियर्स आर इन्वॉल्व इन एफ आर, एफ आर में टोटल 20 है, ये 8 है, ये 4 है, ये 4 है, तो इसका वैल्यू मिल जाएगा, तो इससे काम चल जाएगा। 10th का आंसर इज ए। एवरीवन सो दिस इज व्हाट इज ओके। नाउ द पॉइंट द थिंग इज आई एम टॉकिंग अबाउट इज कैट में सिमिलर क्वेश्चन, ये 17 नंबर था, एक पिछली बार तुम्हारा 19 में क्वेश्चन आया था, ये सेम सेंटेंस था, 17 नंबर भी था, ये 7 आ रहा था, ये 8 आ रहा था, ये 4 आ रहा था, एकदम एग्जैक्टली सब कुछ सेम ऐसा क्वेश्चन आया था, बाकी चीजें अलग थी कुछ कुछ, बट ये एग्जैक्टली इतना इतना सेम था, तो ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है ना, दोबारा भी आता है, कहने का मतलब ये। एवरीवन डन यहां तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 में आता है, अगेन दिस इज आल्सो कैट क्वेश्चन। इसमें लिखा है सर्वे ऑन अ सैंपल ऑफ 25 न्यू कार्स बीइंग सोल्ड एट अ लोकल ऑटो डीलर is conducted to see which of the three popular options AC, radio, पुराना जमाने का क्वेश्चन ये, तो DVD प्लेयर आ जा रहा है, अभी तो DVD नहीं है, ब्लूटूथ चलता है, AC, रेडियो, पावर बैंक। ओके द सर्वे फाउंड 15 एट एयर कंडीशनिंग, 15 टू एट एयर कंडीशनिंग एंड पावर विंडो बट नो रेडियोस, टू AC एंड पावर विंडो बट नो रेडियोस, 12 हेड रेडियो इधर आ जाएगा, 6 हेड एयर कंडीशनिंग एंड रेडियो बट नो पावर विंडो, एयर कंडीशनिंग रेडियो बट नो पावर, 11 हेड पावर विंडोज, 4 हेड रेडियोज एंड पावर विंडोज, 4 हेड रेडियो एंड पावर विंडोज,
ऑफ थ्री आर ऑल थ्री ऑप्शंस, इतना कर लेंगे तो एकदम मक्खन टाइप से आंसर आ जाएगा। इधर वन लिखेंगे, इधर टू हो जाएगा, इधर फोर हो जाएगा, इधर फाइव हो जाएगा, सब हो जाएगा। नंबर ऑफ कार्स विच आर नन ऑफ द ऑप्शंस, 25 माइनस अंदर का सम करेंगे 15 प्लस 2 प्लस 5 प्लस 1 23, सो आंसर इज ऑप्शन डी। अगेन कैट क्वेश्चन एवरीवन, तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको क्यूए में आ जाता है ना, जहाँ पे एकदम सिंपल सिंपल है, आपको फटाफट एंटली पुट करके आंसर निकालना है। तो दीज आर दैट, तो हम लोगों ने जैसा ये 9-10 देखा, उस टाइप का क्वेश्चन जो है आपको डीआई में आता है। इनफैक्ट 11-14 जो होमवर्क उस टाइप का डीआई में आता है ना। ओके नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट पार्ट, फोर सेट्स। अब क्या ये फोर सेट के क्वेश्चन जो है एक बार 2013 में आया था, बट इसने फिर से री अपीयरेंस दिया है लास्ट ईयर, तो हम लोग को पढ़ना पड़ेगा भाई, है ना। उसके पहले कभी आया नहीं था, उसके बाद में अभी 2020 में भी आ गया था फोर सेट हम लोग को। बट गुड थिंग अबाउट दिस क्वेश्चन इज आप वैल्यू है ना, एक मिनट रुको, थोड़ा आउट ऑफ क्वांटम क्वेश्चन, इज इट वेरिएबल टू वर्क अपॉन 9-10 इफ दे काइंड ऑफ, यस ऐसा करना पड़ेगा। ये तो ऐसा दिस इज मक्खन है ना, बिकॉज़ आई एम अज्यूमिंग यू हैव सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन एंड यू शुड बी एबल टू सॉल्व, है ना। बच्चा का ऐसा बनना पड़ेगा, थोड़ा लॉजिक हल्का लॉजिक लग रहा है, बहुत ज्यादा नहीं लग रहा है ना, एंड दिस इज काइंड ऑफ डुएबल। डिफिकल्ट क्वेश्चन जो है वो और आते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग को बहुत कैलकुलेशन करना होता है। इफ यू वांट टू सी 2018 का एक क्वेश्चन है जिसमें ये है, इफ यू वांट टू सी है ना कैट 2018 में क्वेश्चन, एक बार देखना, आई थिंक स्लॉट 1 या स्लॉट 2 में, दोनों में से कहीं पे किसी कॉलेज के एडमिशन वाला है, उस टाइप का क्वेश्चन लंबा हो जाता है, तो वो थोड़ा ट्रिकी हो जाता है। सिमिलरली 2019 में एक सैटेलाइट वाला क्वेश्चन, वो ट्रिकी हो जाता है, बट अदरवाइज जहाँ पे वैल्यूज पुट करना है, सॉल्व करना है, देन काफी ईजी होता है। तो एवरीवन लेट्स सी कैट 2013 और 20 में आया हुआ फोर सेट्स वाला क्वेश्चन। तो सबसे पहले एक बार कोई फिगर कैसे बनाते हैं इसका सीखते हैं। तो पहले तो ऐसे करने का है, सब कोई एक ऐसे बनाया, ठीक है, स्ट्रिंग टाइप से जो भी बनाना है। अब इसका मिडिल पॉइंट एक और यहाँ पे लो, इससे इसको और आगे बढ़ाओ ऊपर, तो सेम फिगर बना। नेक्स्ट थिंग इज, ओके तो आई मींस मेरे पास बहुत कलर कलर के पेन है, तो आई यूज कलर कलर के पेन। नेक्स्ट इज ऑन दिस रेड वाला में टेक अ पॉइंट व्हिच इज बिलो दिस वन, है ना, थोड़ा अच्छे अच्छा खासा नीचा उससे, यहाँ पे नीचे ना, एंड देन लेट्स मेक दिस स्ट्रेट अगेन सेम टाइम ऑफ फिगर। इससे थोड़ा आगे जाना चाहिए ग्रीन लाइन से। नेक्स्ट इन दोनों के बीच से स्टार्ट करो, एंड अगेन जाते हुए इधर ऐसे बना। सब कोई अपने अपने नोटबुक में एक दो बार प्रैक्टिस करो ऐसे ही फटाफट बनाने का। तो दिस इज सेट ए, B, C, is D. Everyone? तो हर एक सेट में कितना एरियाज है काउंट करो एक बार, इन ईच सेट हाउ मेनी एरियाज वी हैव। ए में कितना एरियाज आ रहा है, टोटल नहीं, ए के अंदर कितना एरियाज है, 1 2 3 4 5 6 7 8, बी में 1 2 3 4 5 6, सब में 8 8 आए। हाँ काजल, टोटल कितना है 15, एंड टोटल एरियाज कितना हो जाएगा अब इस पूरे ब्लॉक में, ओ नहीं आप एक मिस छूट रहे, छोड़ दिए, बाहर वाला एरिया भी आएगा, टोटल 16। तो इसी टू सेट्स में 4 था, 3 में 8 हो गया, एंड 4 में
16, 2 पावर का गेम है, 2 पावर 2, 2 पावर 3, 2 पावर 4. आई जस्ट राइट डाउन ना कि किस ना, तो इफ आई एम राइटिंग समथिंग उसके मतलब उसमें वही एरिया है ना, यहाँ पे ए ओनली, आई एम नॉट राइटिंग ए, ए मतलब ए ओनली है, दिस ए एंड बी ओनली, दिस इज बी ओनली एवरीवन, दिस सी ओनली, दिस सी एंड डी, दिस इज डी. ये सब कुछ समझ में आया यहाँ तक? ये जो 6 एरियाज है आराम से समझ में आ रहा है? ना इसके बाद में आप क्या करेंगे, ये ए वाला लाइन है, ये सी वाला लाइन है, तो ये ए एंड सी हो जाएगा, ए वाला लाइन है, ये सी डी वाला लाइन है, तो ये सी डी हो जाएगा, ये ए वाला लाइन, ये डी वाला लाइन, तो ए डी हो जाएगा, ए बी वाला लाइन है, तो यहाँ पे ए बी सी हो जाएगा, यहाँ पे ए बी सी डी हो जाएगा, यहाँ पे ए बी डी हो जाएगा, डी यहाँ पे बी सी हो जाएगा, सी डी हो जाएगा, यहाँ पे बी एंड डी. तो सब कोई इसको आप अच्छे से अपने नोटबुक में बना दीजिए, लिख लीजिए. तो ऑल द ऑफ द फिगर लुक्स कॉम्प्लिकेटेड, बट अगर क्वेश्चन आता है तो बहुत लड्डू क्वेश्चन आएगा, मतलब वैल्यूज पुट करना पड़ेगा, यू गेट दी आंसर, है ना, लॉजिक नहीं लगाना पड़ेगा. जैसे हम लोगों ने 9 10 में किया ना, आप लॉजिक लगाना पड़ा इस वाले, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो लॉजिक नहीं लगाना पड़ेगा इस टाइप का क्वेश्चन. स्टार्ट करें एवरीवन. So let's make the figure first, everyone. Okay. So eating, sleeping, ड्रिंकिंग, लाफिंग, मस्त कॉलेज है ये. 20% ऑफ स्टूडेंट डू नॉट पार्टिसिपेट इन एनी ऑफ द एक्टिविटीज. ओके, तो यहाँ पे 20% रहेगा. नंबर ऑफ स्टूडेंट पार्टिसिपेटिंग इन फोर एक्टिविटीज इन द गिवन अबव ऑर्डर आर 230, 180, 180 एंड 220. द नंबर ऑफ स्टूडेंट पार्टिसिपेटिंग एग्जैक्टली टू एक्टिविटीज फॉर एनी टू एक्टिविटी इज 20. मतलब जो भी दो दो का पेयर है वो 20 20 हो जाएगा. तो दिस इज 20, दिस इज 20, ये चार कॉर्नर वाले 20 20. सबको ये बात समझ में आया कि नहीं आया? तो एग्जैक्टली टू एक्टिविटी फॉर एनी टू एक्टिविटी, ईटिंग स्लीपिंग, ईटिंग ड्रिंकिंग, ईटिंग लाफिंग, स्लीपिंग ड्रिंकिंग, स्लीपिंग लाफिंग एंड देन ड्रिंकिंग लाफिंग, सारा चीज 20 20 होगा. द 30 स्टूडेंट्स हु पार्टिसिपेट इन ऑल थ्री एक्टिविटीज, द 30 इज हियर, नन ऑफ नोबडी इज पार्टिसिपेट इन एग्जैक्टली थ्री एक्टिविटीज, सो 0 0. सबको यहां तक क्लियर? एनीवन एनी डाउट? एक्सक्यूज मी. पक्का सब कोई? अब कैन वी फाइंड दिस वैल्यू? दिस इज 140, दिस इज 90, दिस इज 90, दिस इज 130. ओके, द हाउ मेनी स्टूडेंट्स डू नॉट पार्टिसिपेट इन एनी एक्टिविटी. ओके, तो अंदर वाले सबका सम करते हैं, 230, 320, 340, 360, 450, 470, 600. अंदर वाले 60%, 600 है. 80% का वैल्यू इज 600, तो बचा हुआ 20% का वैल्यू हो जाएगा 150. तो आंसर इज 150. 120 नहीं होएगा बॉस, है ना, इसका अंदर वालों का 20% नहीं निकालना आपको, टोटल का 20% इज आउटसाइड. तो अंदर वाला इज 80%, बाहर वाला इज 20%. क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 9,
व्हाट परसेंट ऑफ स्टूडेंट्स रीडिंग नहीं आना चाहिए था यहाँ पे, स्लीपिंग ऑल्सो पार्टिसिपेट इन एटलीस्ट वन अदर एक्टिविटी. तो स्लीपिंग में 180 लोग है, उसमें से अदर एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने वाला ये सब लोग है, ओनली स्लीपिंग वाला 90 आउट ऑफ 180 इज 50%. 8 9 एनीवन एनी डाउट? क्वेश्चन नंबर 8 एंड 9. नाइन वाला अंजलि, टोटल स्लीपिंग में 180 लोग है, हाउ मेनी पार्टिसिपेट इन एटलीस्ट वन अदर एक्टिविटी, मतलब स्लीपिंग के साथ कुछ और कर रहा है, ओनली स्लीपिंग वाला 90 है, तो 180 माइनस 90 करेंगे तब भी आ जाएगा, या फिर जस्ट काउंट दीज 20, ये एटलीस्ट टू, ये टू एक्टिविटीज वाला स्लीपिंग में कर रहा है, ये ड्रिंकिंग में भी कर रहा है, ये लाफिंग में भी कर रहा है, ये सब में इन्वॉल्व है, तो स्लीपिंग के अलावा एक्स्ट्रा करने वाले 90 लोग हैं, है ना? हाँ यशस्वी, एक और है, नाइन, एक और 20 मिस कर दिया तुमने, है ना? गॉट इट यशस्वी? ओके, अंजलि को समझ में आ गया. क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं. If all the students in the college, including those who do not participate in any activity, participate in at least one activity out of the four activities above, which he is not participating at present, मतलब जो जो कुछ नहीं कर रहा है वो एक और एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहा है, जो सिंगल सिंगल कर रहा है वो दो एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहा है, जो तीन कर रहा है वो चार करने लग जाएगा, जो चार कर रहा है वो चारों कर. Then what is the least number of students participating in all four activities? All four वाला पहले से कितना है? 30 लोग है. उसके अलावा 3 से 4 में कितना कन्वर्ट हो रहा है? 3 में 0 0 ही है, तो एक्स्ट्रा कोई कन्वर्ट हो ही नहीं रहा है. इधर अगर 10 10 होता तो वो ऐड कर देते, तो दिस विल रिमेन 30. तो आंसर इज 30. लास्ट वाला क्वेश्चन सबको ही समझ में आया? एनीवन एनी डाउट्स? लास्ट वाले में हम लोग को बोल रहा है कि जो जो लोग कुछ नहीं करता था वो एक एक एक्स्ट्रा करने लग गया, जो सिंगल सिंगल में पार्टिसिपेट कर रहा था वो दो दो में करने लग गया, दो दो वाला तीन तीन करने लग गया, तीन तीन वाला जीरो लोग था तो वो चार चार कर लेगा, तो फोर्थ वाले में एड ही नहीं हो रहा है ना, इसीलिए वो 13 है. तो दिस इज फोर सेट्स एवरीवन, सबको ही समझ में आया? यस नो? ओके, नाउ विल कम टू दी लास्ट पार्ट ऑफ टुडे सेशन, विच इज मैक्सिमा एंड मिनिमा इन सेट्स. Now this everyone evolves around a simple principle. So if you remember, I told कि ना हर एक पार्ट में क्या है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात कर रहे हम लोग, ठीक है? तो ये जैसे कोई लूडो खेलने वाले हैं, कुछ बच्चे थे ना लूडो वाले, चेस वाले, चाइनीज चेकर वाले. सो द प्रिंसिपल इज सिंपल कि इनमें से किसी का भी वैल्यू, मिनिमम वैल्यू किसी भी पार्ट का कितना हो सकता है? जीरो. तो वी कैन नॉट से नंबर ऑफ पीपल प्लेइंग लूडो इज माइनस वन, ऐसा हो सकता है क्या कि माइनस 10 बच्चे केवल लूडो खेलते हैं, माइनस 10 बच्चे कुछ नहीं खेलते? नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ओके, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन एनी पार्ट कैन बी, मिनिमम नंबर कैन बी जीरो, इट कैन नॉट बी नेगेटिव, दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल भी. एवरीवन अंडरस्टूड दिस पार्ट? यही आपको, जीरो भी हो सकता है रिया, है ना? वन हम लोग का जरूरी नहीं है, जीरो भी चलेगा ना. ओके, तो दिस इज द प्रिंसिपल. अब इसमें दो पार्ट है, केस वन
द टोटल इज सॉरी यूनियन इज फिक्स्ड ठीक है, यूनियन फिक्स्ड है और केस टू है जहां पे यूनियन इज नॉट फिक्स्ड। यूनियन का मतलब है आई एम टॉकिंग अबाउट ए यूनियन बी यूनियन सी ना, टोटल ऊपर वाले का बात नहीं कर रहे। तो अगर तीन सेट है, चार सेट होगा तो वो हो जाएगा। तो हम लोग केस टू से स्टार्ट करते हैं अभी है ना। तो स्टार्ट करते हैं लोग क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करते हैं ना। तो फोर एंड फाइव सबको सॉल्व करते हैं हम लोग अभी। क्वेश्चन नंबर फोर एंड फाइव एवरीवन। तो अब यहाँ पे लिखा हुआ है और इसमें हम लोग एक काम करते हैं, अगेन बना देते हैं हम लोग फोर फाइव के लिए वेन डायग्राम। इसको रीड करते हैं। आउट ऑफ 350 स्टूडेंट्स एट आईआईएम अहमदाबाद 105 चूज मार्केटिंग, 126 चूज फाइनेंस, 86 चूज कंसल्टिंग। ओके एंड टोटल 350 है ठीक है। 46 चूज बोथ मार्केटिंग एंड फाइनेंस, 46 इज हियर, 55 choose market finance and consulting, 55 is here, 49 choose marketing and consulting, so 49 is here। सबको याद है ये नंबर में कोई डाउट संकोच किसी को भी? यस नो एनीवन? ओके नाउ डू वी नो मार्केटिंग यूनियन फिनेंस यूनियन कंसल्टिंग इन तीनों का यूनियन पता है? अंदर वाले सबका सम पता है क्या हम लोग को? सो दिस इज केस टू है ना, दिस इज केस टू। तो एवरीवन अब इसमें सिंपल फंडा है, व्हाट वी डू इज वी राइट दिस एज ए है ना, बिकॉज इसी के बारे में पूछा ऑल थ्री वाला ना। What is the minimum number of and maximum number of people who can choose all the three subjects? This will become 46 minus A. This is 49 minus A. This is 55 minus. सब कोई यहाँ तक किसी का डाउट? This will become A plus 10. This will become A plus 25. This will become कितना है 104। एटीन माइनस सॉरी ए माइनस 18 सॉरी ए माइनस 18 एक बार सबको इसको देख लो अपने अपना नोटबुक में सॉल्व करके करके। एनीवन रेड में जो भी लिखा है एक बार चेक कर लीजिए, किसी भी पार्ट में कुछ कंफ्यूजन तो नहीं है एक बार देख लो। ओके नाउ व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ ए सच दैट कोई भी पार्ट नेगेटिव नहीं है? क्योंकि ए इज नथिंग बट ऑल थ्री वाला ए ही है ना, मैक्सिमम वैल्यू पुनः मैक्सिमम। तो इधर इधर तो प्लस है तो कोई लफड़ा ही नहीं है। इधर ए 46 से ज्यादा नहीं हो सकता, इधर कुछ भी हो सकता है, इधर कुछ भी हो सकता है, इधर 55 से ज्यादा नहीं हो सकता, इधर 49 से ज्यादा नहीं हो सकता, इधर कुछ भी हो सकता। तो मैक्सिमम इट कैन टेक इज 46। उज्जवल रिया सब कुछ समझ में आया?
अंजलि कैलकुलेशन 105 माइनस दीज नंबर्स बाकी तीन, ए प्लस 10 कैसे आएगा, 105 माइनस 46 माइनस ए, इस इन तीनों को इसमें से माइनस कर देंगे है ना। तो इफ 46, तो एक है ना सिंपल फंडा, कैसे एक बार देखिए सब कोई, यू कैन राइट दीज नंबर्स ऑल्सो। देखो ये 46 है ना, ये सारा का सारा लोग इधर घुस जाएगा, ये सारा का सारा लोग इधर घुस जाएगा, ये सारा का सारा लोग इधर घुस जाएगा। 46 से ज्यादा घुस नहीं सकता, क्योंकि अगर आई राइट 55 हियर दिस विल बिकम -9, इफ आई राइट 49 हियर दिस विल बिकम -3। सो मैक्सिमम वी कैन घुसाओ फाइव इज 46 लॉजिकली है ना। और इफ यू सी फ्रॉम द इक्वेशन पर्सपेक्टिव, ए का वैल्यू अगर हम लोग देखो, ए का मैक्सिमम वैल्यू विल बी डिटरमाइंड बाय ये तीन लोग है ना। 49 लिख लेंगे तो क्या होगा, इधर 49 लिख सकते हैं, 46 माइनस 49 माइनस 3 हो जाएगा इधर। चलो नहीं, गॉट द पॉइंट। तो इन तीनों में जो भी सबसे छोटा नंबर है दैट इज हमारा मैक्सिमम वैल्यू ऑफ ए। एनीवन एनी डाउट? तो लॉजिकली यू कैन जस्ट सी दिस दिस एंड दिस, इन तीनों में से सबसे छोटा नंबर इज हम लोग का मैक्सिमम। व्हाट इज मिनिमम वैल्यू ऑफ ए? मिनिमम वैल्यू ऑफ ए कब होगा? देखो जब, देखो मैक्सिमम वैल्यू कब से डिसाइड होगा, जहां पे ए माइनस साइड में है तो वो ए नेगेटिव कर देगा किसी नंबर को, तभी लफड़ा करेगा ना। ए नेगेटिव केवल इन तीनों जगह ही आ रहा है, इसीलिए हम लोग ऐसा देखेंगे जहाँ पे ए नेगेटिव है उन सब पॉइंट्स को ही चेक करना। मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू ऑफ ए के लिए ऐसा चेक करना, ए माइनस नंबर आ रहा है तो इन तीनों को चेक करना है, दिस वन एंड दिस वन। इधर ए कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ता, इधर भी कुछ हो फर्क नहीं पड़ता, इधर क्या लफड़ा है। If I write less than 18, तो लफड़ा है, तो this is why it's 18. Ideally it should have been zero, है ना। अगर कोई सब जगह पॉजिटिव आएगा तो जीरो हो सकता है, बट यहाँ पे अगर हम लोग जीरो 18 से कम करेंगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा। तो व्हाट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ ए? दैट इज 18। सबको ये लास्ट वाला पार्ट समझ आया, मिनिमम वैल्यू ऑफ ए? तो आपको मैक्सिमम के लिए एग्जैक्टली टू वाला एरिया देखना है और मिनिमम के लिए एग्जैक्टली वन वाला एरिया देखना। चंदन ये देखो, इस वाला वैल्यू को देखो, इफ आई राइट जीरो, देखो मिनिमम वैल्यू किसी भी पार्ट में जीरो हो सकता है, हम लोगों ने ये हम लोगों ने देखा था है ना। तो इफ आई राइट जीरो ईयर, ए माइनस ए का वैल्यू जीरो लिखेंगे तो -18 हो जाएगा, बट किसी भी पार्ट में माइनस नंबर आ सकता है क्या चंदन? नहीं। तो हम लोग को ए को मिनिमम कितना रखना पड़ेगा? 18, ताकि 18 माइनस 18 यहाँ पे जीरो हो जाए। ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 5, इसमें पूछा मैक्सिमम मिनिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट हु चूज एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री स्पेशलाइजेशन। एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री का मतलब क्या हुआ? अंदर वाले सबका सम है ना, अंदर वाले सबका सम करते हैं। एज आई वॉज टेलिंग यू स्टार्टिंग से, इन तीनों में से सबसे 126 वाले को ले देता हूँ, 126 पूरा हो गया नाइन्स वाला। उसके अलावा ए प्लस 10 है, देन 49 माइनस ए है, देन ए माइनस 18 है, इन सबको ऐड करो कितना आएगा? वन ट्वेंटी सिक्स, वन थर्टी सिक्स, वन थर्टी सिक्स एंड 185, 167 प्लस सबको ही याद तक क्लियर? तो ये हम लोग को मिला। अब हम लोग को पूछा है व्हाट इज द मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यू। तो 167 इज अ कांस्टेंट,
ए इज अ वेरिएबल, ए का मिनिमम वैल्यू कितना है, ए का मिनिमम वैल्यू इज हियर, क्वेश्चन नंबर 4 में देखो लिखा है, तो हो जाएगा 167 प्लस 80, मैक्सिमम 167 प्लस 46, क्योंकि हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 4 में जो सॉल्व किया ना उसमें तो ए का मिनिमम मैक्सिमम निकाला हुआ है, तो आंसर विल बी 185, इधर हो जाएगा 213। सबको समझ में आई बात? तो इस टाइप के क्वेश्चन में यू मेक दी फिगर, यू पुट जो भी एक वेरिएबल जिसका वैल्यू नहीं पता है उसके हिसाब से आप बाकी का वैल्यू सब जगह प्रोपागेट करते हो, एंड देन यू जस्ट चेक कि कहीं भी पार्ट में नेगेटिव नहीं होना चाहिए, उसके हिसाब से हम लोग क्या वैल्यू में हम लोग का आंसर क्या कह सकते। तो दिस इज केस वन। किसी को डाउट एनी वन? क्वेश्चन नंबर 4-5 में एक बार देख लो अच्छे से। हाँ ये एक बार डिलीट होगा देते भाई। सर मुझे सिर्फ मैक्सिमम वाला थोड़ा समझ नहीं आया। कोई दिक्कत नहीं है सनी। मैक्सिमम वैल्यू देखो फंडा इज कहीं पे भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, है ना? तो कहीं पे भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए मतलब क्या, ए का मैक्सिमम वैल्यू जो है इधर आते हैं हम लोग, देखो ए प्लस 10, ए कितना भी बड़ा हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इधर ए प्लस 25, ए कितना भी हो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ए प्लस 18, ए कितना भी बड़ा हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 200 300 डजंट मैटर, है ना? इधर आते 46 माइनस ए 46 से बड़ा नहीं हो सकता, इधर आते हैं ए 55 से बड़ा नहीं हो सकता, इधर आते ए 49 से बड़ा नहीं हो सकता। तो अगर इफ आई टेक 49 और 55, इधर 49 डालेंगे तो ये -3 हो जाएगा, तो वी नीड ए का वैल्यू सच दैट किसी भी पार्ट में नेगेटिव नहीं है ना? तो जहां पे -a है उस सारा जगह देखो क्या वैल्यू डालेंगे मैक्सिमम ताकि किसी भी पार्ट में नेगेटिव नहीं हो। 46 माइनस ए, 49 माइनस ए, 55 माइनस ए, इन तीनों जगह पे मेरे को जीरो या उससे बड़ा नंबर चाहिए, तो ए कितना हो सकता है? कैन आई राइट 50? नो, है ना? एग्जैक्टली, गुड सनी। चलिए लास्ट पार्ट ऑफ द क्लास टुडे एवरीवन, केस वन। क्वेश्चन नंबर 6-7 एक बार से कोई रीड करो, 6-7 का जो पहले दे रखा है। अब इसमें डू वी नो वैल्यू ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी, बिकॉज हम लोग को बोल रखा है एवरी स्टूडेंट फॉलोज एटलीस्ट वन ऑफ द थ्री एक्टिविटीज, ए यूनियन बी यूनियन सी कितना है 200, दैट इज फिक्स्ड। ठीक है, यहाँ पे क्या वो फिक्स नहीं था इस वाले में ना? अब इसमें हम लोग के पास में लफड़ा हो जाता है ना? ठीक है, तो सब कोई एक स्टोरी सुनते हैं, सब कोई स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6-7 के लिए। तो लेट्स से मेरे पास में तीन मूवी टिकट्स है, तीन मूवीज है, एक ड्रामा है, एक स्पोर्ट्स है और ये एक है आर्ट्स। तो ड्रामा के मेरे पास में 140 टिकट है, कोई मूवी आई है ड्रामा नाम की, स्पोर्ट्स मूवी आई है उसके 166 टिकट्स है, और आर्ट मूवी कोई मूवी है नाम है आर्ट मूवी उसके 180।
अब मेरे पास में स्टूडेंट्स है 200 और उनको मेरे को डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है? तो ऑब्वियसली किसी को ज्यादा मिलेगा, किसी को कम मिलेगा, इस तरह से चलेगा। अब यहाँ पे एक बार सबको ये समझना है कि हर किसी को मिनिमम एक टिकट तो मिलना ही मिलना चाहिए। तो प्रॉब्लम सबसे बड़ा क्या है कि हर किसी को एक एक मिनिमम मिलना चाहिए। टोटल टिकट्स कितना है? सबको ऐड करो एक बार, 306 टोटल टिकट्स है। टोटल बच्चे नहीं, टोटल टिकट्स, ये टिकट्स है 434। ओके, है ना? तो हम लोग के पास में टिकट्स है 434, तो ये 434 टिकट है मेरे पास टेबल में, और मेरे को 200 लोगों को बांटना है सच दैट सबको मिनिमम एक एक मिले। तो हम लोग क्या करें, डिस्ट्रीब्यूट वन ईच, सबको एक एक दे देते हैं। रिमेनिंग टिकट्स कितना है अभी? दो सौ चला जाएगा, 234 बचा, 200 बच्चे हैं सलोनी। है ना? तो 234 टिकट्स बचा है। सबको यहाँ तक स्टोरी समझ में आया? तो ये रियल लाइफ प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे भाई, है ना, कि मेरे पास इतना मूवीज का टिकट था, अब किसी को नहीं मिलेगा तो दुखी हो जाएगा, इसलिए सबको एक एक दे दिया, ठीक है? अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है, क्योंकि वो जो मेजर लफड़ा था वो हम लोग का सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 6, ओके, सबको एक एक मिल चुका है। अब आई वॉन्ट टू मैक्सिमाइज नंबर ऑफ पीपल विथ 3 टिकट्स। सबके पास ऑलरेडी कितना कितना है? हर एक स्टूडेंट के पास ऑलरेडी कितना है? एक एक है। तो मैक्सिमम लोगों को 3 मिलना चाहिए, तो जिसको भी दे कितना देना चाहिए एक्स्ट्रा? आई हैव 234 टिकट्स, तो सबके पास एक एक है, तो मेरे को कितना देना चाहिए? डिस्ट्रीब्यूट 2 एक्स्ट्रा। कितने लोगों को मिलेगा? एक सौ 17 लोगों को मैक्सिमम 3 टिकट मिल सकता है, उससे ज्यादा नहीं मिल सकता है, क्योंकि हम लोग के पास एक कंडीशन क्या था, सबको एक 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 देना कंपलसरी। सबको समझ में आया कि नहीं आया? तो इस केस में ऑल 3 वाले 117 लोग। बाकी लोगों के पास कितना टिकट है? 1 टिकट, 83। 2 टिकट्स वाले कितने हैं? 0। मैं ये लिख भी देता हूँ, आंसर हम लोग का आ गया है, बट आई जस्ट वॉन्ट टू राइट एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इन केस आप इंटरेस्टेड, मतलब आपको जानना है। सब कुछ समझ में आया? फिर से आई रिपीट, हम लोग के पास 434 टिकट्स थे, हम लोग को लफड़ा गया है कि किसी को 0 नहीं मिलना चाहिए ना, हम लोग को सबका जज्बातों का ध्यान रखना है, तो सबको एक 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 दे दिया। 234 टिकट, 234 टिकट्स आर स्टिल रिमेनिंग। नाउ आई कैन फोकस ऑन द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम पहला प्रॉब्लम क्या है, हम लोग को बोल रहा है कि भाई सबको, जिसको भी 3 वाले मैक्सिमम लोग होना चाहिए। तो मैंने बोला भाई, एक नंबर वन 2 दे दिए, नंबर टू 2 दे दिए, ऐसे दो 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 देते रहे, तो आई कैन गिव 2 2 एक्स्ट्रा टू 117 पीपल। अदर रिमेनिंग 83 विल हैव ओनली 1 टिकट। क्वेश्चन नंबर 7, एवरीवन, सबको ये 6th क्लियर है? आगे बढ़े 7th वाले में। ओके, अब आई वॉन्ट टू मैक्सिमाइज नंबर ऑफ पीपल विद एग्जैक्टली 2 टिकट। सबको एक एक मिल चुका है, कितना एक्स्ट्रा देना चाहिए बताओ? सबके पास एक एक है, मेरे को दो दो वाले मैक्सिमम करने हैं, तो आई शुड डिस्ट्रीब्यूट 1 एक्स्ट्रा। अब इसके बाद में क्या हुआ? रिमेनिंग टिकट्स
अभी भी 34 बचा हुआ है। एवरी वन विल हैव हाउ मेनी टिकट्स? एवरी वन हैज टू टिकट्स ईच, बट हम लोग को ये 34 टिकट्स भी देना होगा। तो मैंने सबके पास अभी दो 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 हो गया है, 100 लोग खड़े हैं सबको दो दो, मतलब 200 लोग हैं सबके पास दो दो है, मेरे पास 34 टिकट्स बचा हुआ है। तो मैं जबरदस्ती ये 34 टिकट्स एक एक को पकड़ा दूंगा, डिस्ट्रीब्यूट रिमेनिंग। ठीक है, तो ऑल थ्री वाले हो गए कितने, 34। टू वाले कितने हो गए, बचे हुए सारे लोग को दो दो मिला हुआ, और वन वाले जीरो। एवरीवन गॉट इट? तो हम लोग को अगर ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करना है तो क्या करना है कि सबसे पहले एक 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 सबको दे दो ताकि ये झंझट मारी खत्म। उसके बाद में क्या करेंगे हम लोग, अगर मैक्सिमाइज करना है थ्री वाले को तो दो दो एक्स्ट्रा दे दो। यहाँ पे अगर थ्री की जगह फोर एक्टिविटीज होता तो वी वुड हैव गिवन थ्री थ्री एक्स्ट्रा, है ना? फंडा रिमेन्स द सेम। एवरीवन, तो अगर थ्री को मैक्सिमाइज कर रहा है तो दो दो करना है, टू को मैक्सिमाइज करना है तो वन वन करना है। वन वन करने के बाद में बचे हुए को भी देना पड़ेगा, ये चीज याद रखना, है ना? तो मैक्सिमम वाला, ओके, मैक्सिमम मिनिमम भी पूछ रहे हो, व्हाट इज द मैक्सिमम, इसका मैक्स कितना हो जाएगा, 117। इसका मिनिमम कितना हो जाएगा, मिनिमम इज द अदर केस 34, क्योंकि हम लोग अगर दो एक्स्ट्रा नहीं दे रहे हैं, वन वन एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो एग्जैक्टली उल्टा कर रहे हैं। एग्जैक्टली टू का मिनिमम कितना हो जाएगा, जीरो। तो दैट इज दी, तो ये दोनों केस आपको याद रखना है अच्छे से, एक क्वेश्चन को याद कर लो, रट लो, देन यू कैन इजीली सॉल्व सच क्वेश्चन। एवरीवन क्लियर, अंडरस्टूड? तो आज का क्लास जो है उसका रिकॉर्डिंग आई शेयर मे बी टुमारो, टुमारो तो बस मिस होगा नहीं, डे आफ्टर टुमारो समथिंग, है ना? एंड एवरीवन प्लीज मेक श्योर ये सारा जो आपने हम लोगों ने पढ़ा है उसको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना है, ये शीट को, इसके डिस्कशन नोट्स को, है ना? इसको एकदम गुट्टी बना के एकदम रट लेना है ना। सेट थ्योरी का अगर इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आएगा तो आप अच्छे से बना देंगे ना, डिफिकल्टी आ गया बहुत ज़्यादा लॉजिक लगाने वाला तो ऑब्वियसली वो DILR में कुछ भी हो सकता है, ठीक है? बट ईजी टू मॉडरेट यू शुड बी एबल टू सॉल्व विद वॉट एवर यू लर्न ईजीली, है ना? बट प्रैक्टिस करना होगा अच्छे से, तो यू कैन प्रैक्टिस, ये शीट में दे रहा हूँ, उसके अलावा और क्वेश्चन रहेंगे, है ना?